ध्यान से देखो। हैं? सट अप। नजर सामने है और पैर यहाँ। अब कस के पकड़, जम के जकड़ लगा, समझे? चलो करो। कस के पकड़, जम के जकड़ लगा, कस के पकड़ लगा और जम के जकड़ लगा। बहुत बढ़िया। अब वहां पे भी ऐसे ही करना है। कस के पकड़